एक्सक्यूज मी, जरा पीछे होकर खड़े हों। अंदर जाकर पैसे भिजवा रही हूँ, सामान निकाल दे मेरा। ओहो मिस्टर, कहाँ घुसे जा रहे हो तुम? कहा ना पैसे मिल जाएंगे तुम्हें, कोई बेएतबारी है क्या? कितनी कोई एहसान फरामोश लड़की हो तुम। सारे रास्ते आप करती रही और अब जब काम पूरा हो गया तो तुम की गर्दन शुरू कर दी। तुम निकलो यहाँ से, चलो। बहुत ही चिपकू है ये। चिपकू नहीं है, चीकू है ये। पहले तो सारा रास्ता शीशे में मुझे ताड़ता आया, अब पैसों के चक्कर में आपके घर में घुसा जा रहा है। क्या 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 मैं ताड़ता आया? ऐसी कौन सी हसीना माँ जबी ना हो तुम निकलो यहाँ से, तुम्हारे बाप का घर नहीं है ये। मेरे बाप का ही घर है ये। अम्मी बता दे इसे। अम्मी? आंटी आपको अम्मी? उसके बाप का ही घर।